हाय गाइज। तो बहुत दिन पर बहुत दिन कौन बहुत वर्ष बोधे 2 वर्ष पर आज गोटे वीडियो बनाऊँगी आउ भी सही कैंपिंग अच्छी। एबे मु अच्छी चंद्रभागा लाइट हाउस रे मो सहित अच्छी मोर गोटे स्कूल सांग शुभम। तो अंकल आम लाइट हाउस डिपार्टमेंट अच्छा तो आमको से जो फैसिलिटी बहुत मिल जाए लाइट हाउस रे जब भी आसू। एबे इको रिट्रीट भी चली तो एबे आम इको रिट्रीट आड़े जावा और देखा कि कौन कौन से चलती चंद्रभागा भी जावा तो ये बुलाबुली करवा राति तो हम कैंपिंग। तो मो पछरे जो देखुच एटा चंद्रभागा टैंक। तो यहाँ आमर चंद्रभागा टैंक चंद्रभागा बुढ़ जो पका हुए ये पका हुए। आस भाई एवं कोणार्क मैराइन ड्राइव टे बुली जा सब बेस्ट मैराइन ड्राइव ओडिशा। आउ आहरी बहुत सुंदर थिला फनी आगुरी फनी पर बहुत भांगीगला बहुत गछपत्र भांगीगला आगुरी यहाँ पूरा ट्री टनेल लेकिन माने तुमको लगे तुम गोटे टनेल भितर पशुच तथापि एबे भी किसी खराब नहीं भल अच्छी। आस बस हाँ भाई बस एबे आम रामचंडी बीच रे अच्छु। भिड़ भाई अलग प्रकार है इको रिट्रीट हवा परठू पुरी रे भिड़ बहुत बढ़ी जाए। लोक मैंने चारिआडे भोजी करके पूरा उड़े हमर इको रिट्रीट। Want to go inside? जीवा जीवा सब बुलाबुली कलु सब देखिलु। इको रिट्रीट जो अच्छी से एक्चुअली देखा गले टिके बजेट फ्रेंडली होनी गोटे स्टूडेंट हिसाब से देखा गले भी बजेट फ्रेंडली होनी किंतु भल जिनस माने जहाँ भी फैसिलिटी से प्रोवाइड कर बहुत भल फैसिलिटी प्रोवाइड कर गोटे नुआ कनसेप्ट ओडिशा गवर्नमेंट जोड़ा कर बहुत भल कर किंतु टिके स्टूडेंट हिसाब से देखा गले गोटे स्टूडेंट केवे भी एते स्पेंड कर पारिबनी। गोटे नाइट पैं का कैंप स्टे करने को 8000 मोर से टेंट ही आसी मोर 3000 मुझे नुआ टेंट किन दूसरी। फास्ट आम स्टार्ट होता के लास्ट ईयर ही स्टार्ट होता आम पुरी रे ही स्टार्ट होता कोणार्क फास्ट थर होता यही वर्ष 5टा जगह पड़ी भर कोणार्क भी एथर पड़ी आउ हीराकुद रे पड़ी सातकोशिया पड़ी दारिंगबाड़ी रे पड़ी आ गोटे कौटी पड़ी भितरकनिका। हाँ भितरकनिका गोटे पड़ी बोले तो सब देखिलु सब आबे कौन करार अच्छे ना टाइम हो गला 5टा आम देखू कि कौटी कैंपिंग करूँ गोटे भल स्पॉट खोजुचु ये कंपाउंड भितर फोटो पकेबू रेडी तो कौन कहूँ हम ताला जे तालू पूरा मूड रे अच्छी এই প্লেসটা বেটার লাগুଛି मत भी ये ठीक लगुचे এই চেয়ার এই চেয়ারକୁ ଚଳେଇ ଦବା ठीक अच्छी। बस बैकग्राउंड बढ़िया है अलग प्रकार आ स्लो म्यूजिक टे बाजुथियो निया टिके जळुथियो ठंडा ठंडा पवन टिके होथियो आ कोन चिकन टा ग्रिल होथियो ता स्मोक टा बाहरथियो आ कोन दरकार है पूल रो मेमोरी टिके ना को ताजा कर दवा सी सौ खेलिबा चलो तो मोरो बाडा ही जाउ तो वेट केते मोर एबे अछि 70 थिला से चिकन किन के आनलु लाइट हाउस रे एबे हम एंट्री नौचु। चलो चलो लेट हो गला हमर एबे जाऊ सेट करू कालू चलो आसो कौन न्यूज़ पेपर निया लगे काठ तो आम ये रखिकी जाइलु
ठीक अच्छे से हो और टे पछक भिड़ी दे जाकि ताको स्ट्रेट करे सबूटा को या पसई दे बस सरला गला आम तो निआ सेपटे जलैबू तो आम मुहटा को बुले सेपट को रखू एटा हम टेंट निआ चलची लगे अच्छी की स्लो मोशन नहीं के वासी धौली धारों के राजा शंकर संकट हरना हमर एठी माहौल जमितला उठा निया सहिते माँ अच्छी आई आंटी आंटी भी वही थवा आंटी की अंकल आंटी सब आसी गलनी चिकेन पड़ा कौन कंकड़ा पोड़ा खाई रात एटा हुए काली सोइबे काली दिन सोइबे रात्रि कहीं शुअंती शोले तो सरला भाई ने हमरे बन थैंक यू बाहर निआ जलुचे वे चलवा चिकन लेग पीस टेस्ट नहीं सेमती देखो केते सॉफ्ट है पूरा देख टिके न काढ़ मारल पूरा गोटे बाहर पड़ो मो मुह को देखा भावनी से भाव दियो टेस्ट अलग प्रकार है पूरा सॉफ्ट है लेयर लेयर चिकन सब बाहर मु निज निज तारीफ करे चाहूनी किंतु माल सत पूरा धीमी आँच रे मु जते थर करची एटा मोर सब बेस्ट है टाइम है 2:30 खाइबा सरला चिकन तो सारी पार्लुनु बाकी जहाँ थिला कालू खाइला कालू रे आज पूरा तार आज आमठू आहरी बड़ पार्टी तार है एबे भावचु टिके बसिलु खाइला परे निया पाखरे निया एठी जळुचे जळुचे टिके रेस्ट नबु निया भी वेरी टायर्ड नाउ हाँ भाई बहुत टायर्ड अच्छे निया जल था निया काठ पूरा दे देचु जल और 3 घंटा खंडे आम आराम से शोबू एथर हाय गाइस टाइम है 6:30 पूरा कुहुड़ी चारिआडे आम कंपाउंड भितर ही थिलु ना किसी सेमती रिस्क नथला कह गले किसी थ्रिल नथला किंतु कंफर्ट थिला कंफर्ट ये काली सब प्रकार अरेंजमेंट थिला काठ को आमको पूरा काठर किसी अभाव नथला निया जलिया को एठी चेयर पड़ी काली फोटोग्राफी बढ़िया है सब भाई एबे उठिले शोइकी निदटा भी बढ़िया है आम ये शोलु जदिव आम चाहिए जापर था क्वार्टर को गलुनु आम ये शोलु ये शोलु चिकेन टा भी खाली सरसा है चिकेन जो निदटा भी अलग आसी अलग प्रकार एति कहीकि भिडियोटा एंड करुच्ची जदि आउ केबे हैला एमती वीडियो जदि हैला पॉसिबल हैला तो आउर भी एमती ब्लॉग बनाउथिबी गोटे गोटे मझे मझे आउ एमती वीडियो अपलोड होतिबो केमती लागला कल चिकेन
हाँ केमती लगला आसु आसु पुणी से ही पहुँच छाड़